नमस्कार। कैसे हैं आप लोग मित्रों। मैं प्रतिदिन आप लोगों को किसी न किसी आम या खास बीमारी के बारे में जानकारी देते रहता हूं और यह जानकारी देते रहता हूं कि एक्यूप्रेशर के कुछ बिंदुओं का प्रयोग करके जिस बीमारी से संबंधित मैं जानकारी दे रहा हूं उसको अगर प्रयोग करते हैं तो कंट्रोल होना शुरू हो जाएगी। मित्रों देखिएगा, किसी किसी को खांसी बहुत आता है और सारे दवाओं को खाने के बाद भी अगर खांसी कंट्रोल नहीं होता है तो एक्यूप्रेशर के मात्र एक बिंदु की ऊर्जा को अगर आप संतुलित करते हैं, 4 से 5 घंटे प्रतिदिन प्रयोग करते हैं तो उसी दिन से इस समस्या में मुक्ति आनी शुरू हो जाएगी। और इसको अगर आप 10-15 दिन कंटिन्यू 5 घंटे का प्रयोग कर लेते हैं तो वह खांसी की समस्या पूरी तरह चली जाएगी। इसको बताने से पहले मित्रों आग्रह है कि जिन मित्रों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे तथा बेल आइकन को दबा दे ताकि जो भी मैं आपको जानकारी दूं वो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। मित्रों जिसको खांसी आता हो, बार बार खांसी आता हो, एक बिंदु है एक्यूप्रेशर का, देखिएगा यहाँ पर ऐसे जब बीचों बीच चलेंगे तो यहाँ सीभी 14 बिंदु है, कंसेप्शंस वेसल्स का 14वां बिंदु है। ठीक है, यह जब ऐसे चलेंगे तो ये लास्ट पॉइंट होता है, फिर यहाँ से कंसेप्शंस वेसल्स मेरिडियन इस तरफ मुड़ जाता है। हमको सीभी 14 की ऊर्जा को दोनों तरफ देखिएगा, ये दोनों तरफ, ये ब्यूल मेरिडियन में ये कंसेप्शंस वेसल्स मेरिडियन दोनों तरफ चलता है। तो ये सीभी 14 की ऊर्जा पर हम लोग क्या करते हैं, एक क्लस्टर मैग्नेट आता है एक्यूप्रेशर के दुकान में मिल जाएगा या इसको ऑनलाइन मंगा सकते हैं। जिसको क्लस्टर मैग्नेट नहीं हो इसके जगह पर चना, मटर, मूंग, मेथी का प्रयोग कर सकते हैं। इसको क्या करना है, इस तरह का एक पेपर टेप लेना है और पेपर टेप की सहायता से इसको इस तरह चिपकाना है कि आगे वाला भाग जो है, नुकीला वाला भाग जो है, यह सीभी 14 बिंदु पर ऐसे चिपक जाए। इसको चिपकाकर इसको टेप मार देना है। इसका प्रयोग प्रतिदिन करना है। ये देख लीजिएगा, ये दोनों तरफ है, दोनों हाथों में लगाना है। इसका प्रयोग अगर 5 से 6 घंटा प्रतिदिन करते हैं तो देखिएगा कि आपकी खांसी आने की समस्या जो है वह कंट्रोल होनी शुरू हो गई और कुछ दिन में यह पूरी तरह चली जाएगी। आप इसको करके देखिए, क्या रिजल्ट मिलता है मैं आपसे जानने के लिए उत्सुक रहूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।